हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको ड्रेन पम्प के बारे में दिखाऊंगा कि ड्रेन पम्प डायरेक्टली कैसे चेक कर सकते हैं। सबसे पहले क्या है कि इसमें हम डायरेक्ट रेजिस्टेंस वैल्यू से चेक कर सकते हैं। इसकी रेजिस्टेंस वैल्यू आएगी, उससे हम चेक कर सकते हैं, ठीक है, किलोमीटर के थ्रू। दूसरा, एक इसके ऊपर कवर होता है, उस पर साफ साफ लिखा होता है, अगर आप देख पा रहे होंगे इसमें, कि 220 वोल्ट पेयर है और 240 वोल्ट तक चल जाएगा, ठीक है। तो डायरेक्ट बोल्ट देखें, हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से इसको चला सकते हैं। देखिए, मैंने इसमें डायरेक्ट 220 वोल्ट दिए हुए हैं और 220 वोल्ट पे आप देख रहे हैं कि आपकी फैन मोटर ये ड्रेन पंप आराम से चल रही है, ठीक है। तो इस तरीके से हम आगे चेक कर सकते हैं इसको और डायरेक्टली लगा सकते हैं। एक सिंपल सा तरीका था। थैंक यू।